नमस्कार, मैं भूमिका और आप देख रहे हैं जेजे न्यूज़। उत्तराखंड में मानसून एक बार फिर पूरी तरह सक्रिय होने जा रहा है। मौसम विभाग ने राज्य के कई हिस्सों में भारी से बहुत भारी बारिश की चेतावनी जारी करते हुए ऑरेंज अलर्ट घोषित किया है। इसी के मद्देनजर पिथौरागढ़ जिला प्रशासन ने एहतियातन बड़ा फैसला लेते हुए शुक्रवार 17 जुलाई को सभी स्कूलों और आंगनबाड़ी केंद्रों में एक दिन का अवकाश घोषित कर दिया है। वहीं भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार प्रदेश में पिछले कुछ दिनों से मॉनसून की रफ्तार भले ही धीमी हो रही है, लेकिन अब मॉनसून तेजी से करवट लेने वाला है। पहाड़ी और मैदानी दोनों क्षेत्रों में बादलों की गतिविधियां बढ़ने के साथ-साथ गरज चमक और तेज बारिश की संभावनाएं जताई गई है। वहीं विद्यार्थियों की सुरक्षा को प्राथमिकता देते हुए जिला प्रशासन ने जनपद के सभी शासकीय, अशासकीय और निजी विद्यालयों में कक्षा 1 से 12 तक की पढ़ाई एक दिन के लिए स्थगित कर दी है। साथ ही सभी आंगनबाड़ी केंद्र भी बंद रहेंगे। बता दें, प्रशासन ने लोगों से अपील की है कि खराब मौसम के दौरान अनावश्यक यात्रा से बचें और नदी नालों व भूस्खलन संभावित क्षेत्रों के आसपास विशेष सतर्कता बरतें। आज के लिए इन खास खबरों में बस इतना ही। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए जेजे न्यूज़ के साथ। धन्यवाद।